देखिए महानगर पालिका यहां पे चाहूंगा कैमरा मैन इनको दिखाने अब आसाद मैदान ठीक महानगर पालिका के नीचे आइए हम आपको दिखाते हैं यहां पे देखिए कुछ लोग हैं क्या कहेंगे आज दूसरा दिन है और आप लोग अभी भी

आमार कष्ट तो पैसा आम आरक्षण तुम्हें घेन जाना आरक्षण घर आम आरक्षण मरल मैं आरक्षण आरक्षण मरना चाहिए हमारा पड़वा नहीं फाला आरक्षण क्या बोलेंगे अभी आज भी दूसरा दिन है और बारिश फुल है फिर भी आप लोग नहीं होंगे नहीं हटेंगे नहीं हटेंगे नहीं आरक्षण लेके जाएंगे लेके जाएंगे वो भी ओबीसी में लेके जाएंगे मराठा इे मरा खोपड़ी के बारिश कुने, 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 कुछ कुने कुछ कुने यह यह को नहीं कुछ को नहीं जीव को कुछ को नहीं करते मराठा लाख सरकार ने खाया सोई करना है सोये परवा करी नहीं आम आरक्षण न देना तो आधी पुनः मराठा रहना खाना भी आप लोग अपना खुद ही लेके आयो सर हे जो मराठा लोक आहे ना गावगावचे ये लोक आपना खुदका गॅस खुद का स्वतःचा गॅस सिलेंडर लागणारं अन्नधान्य कोणी पीठ घेऊन आले कोणी तांदूळ घेऊन आले कोणी मसाले भाज्या जे काय ते घेऊन येऊ शकतात तेवढं सर्व घेऊन आले आणि लोकांचा निर्धार आहे जोपर्यंत आरक्षण भेटत नाही तोपर्यंत तो मुंबई सोडणार नाहीत मग ते महिना लागो की चार महिने लागो तरी सरकारला माझी एवढीच विनंती राहील की सरकारने यावर लवकरात लवकर तोडगा का काढावा और भी कुछ लोग और बी हे आम का आमचा आजकालचा लढा नाही पंचेचाळीस वर्षापासून लढा आज चालू आहे आमचा आणि अण्णासाहेब जावळेपासून चालू आहे आम्हाला आरक्षण पाहिजे ते पन्नास टक्केच्या आतूनच ते पण ओबीसी मधूनच पाहिजे आजूबाजूला आम्ही घेणार पण नाही आणि ते टिकणार पण नाही आणि सरकारची भूमिका बाजूची आम्ही मान्य करणार नाही कोण बोले का हां परभणी जिल्हा परभणी जिल्हा तालुका परभणी आरक्षणाच्या माध्यमातून या ठिकाणी मी आलो आमचं मी ब्राह्मणगौड परभणी पासून चार किलोमीटर आणि आम्हाला एकच मागणी आमची आरक्षण पाहिजे आम्हाला दुसरी मागणी नाही आमची तीन वाऱ्या या ठिकाणी आलो सरकारमुळे परत गेलो महिन्यात आता पण आरक्षण घेतल्याशिवाय परत जाणार नाहीत त्या ठिकाणी येऊ येऊ होऊन लागो आता आपण मराठा हा या ठिकाणी लेकर आमचं आरक्षण पाहिजे साहेब आणि आरक्षण आम्ही परत जाणार नाहीत किती वारं पाऊस येऊ हो द्या दोन साल पहिले भी एक नाथ शिंदे जो वो थे मुख्यमंत्री और आप लोगों को आरक्षण नहीं मिला अभी फिर देवेंद्र फडणवीस क्या उम्मीद है की आपकी बार आरक्षण मिलेगा एक नाथ शिंदे ने हमको एस सी का आरक्षण दिया था टेन परसेंट जो खाली महाराष्ट्र में लागू है जो हाईकोर्ट ने भी एग्री किया है बट अगर कल कोई सुप्रीम कोर्ट में जाता है तो वो संविधानिक नहीं रहेगा तो वो कभी भी जा सकता है तो, तो हम लोगों को अभी ये पूरा संविधानिक चाहिए ओबीसी के अंदर चाहिए कितना परसेंट आप लोग आरक्षण की मांग कर रहे हैं देखो मतलब लोक संख्या के अगर हम देखोगे एवरेज तो महाराष्ट्र में मराठा फिफ्टी परसेंट है तो हम लोग थर्टी टू भी नहीं बोल रहे हैं उन्नीस टक्का बीस टक्का आरक्षण हम लोग मांग रहे हैं यस आपके मनोजरंगे का भी ये कहना है कि जब तक आरक्षण मिलेगा नहीं हम उठेंगे नहीं लेकिन बॉम्बे हाई कोर्ट से आप लोगों को यहाँ पे एक दिन का आजाद मैदान का परमिशन था आज तीस तारीख के दूसरा दिन है इसके आगे भी टाइम बढ़ा तो आप लोग मतलब हिलोगे नहीं देखो सर मैं यहाँ पे दस साल से रहता हूँ मैंने दो आदमी को आज तक देखा है जिसके लिए मुंबई ने सुना है वो एक बाला साहेब ठाकरे थे और दूसरा ये आदमी है दो दिन से इतना बड़ा मॉब है कुछ भी कुछ भी यहाँ का उधर हुआ नहीं है एक इशारे पे आदमी पे इतना अगर वो शांत रहने को बोलता है शांत है पब्लिक एक इशारा पे अगर वो करता है तो इधर उधर पब्लिक कुछ भी कर सकती है तो कुछ भी नहीं होने वाला उसका गारंटी उन्होंने खुद लिख के साइन के दिया है मुंबई हाईकोर्ट को आरक्षण लेके ही जाएंगे हाँ आरक्षण लेके जाएंगे आरक्षण लेने बिना नहीं जाएंगे हम जब तक नहीं मिलेगा ऐसे नहीं मिलेगा हम इधर ही रहेंगे तो चाहे बारिश हो तूफान हो हम यही रहेंगे जरंगे पार्टी तुम आगे बढ़ो साथ एक मराठा